अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। आज की जो हमारी वीडियो है वो LCD टीवी के हवाले से है, जो कि सोनी का KLV40S550A है। और ये LCD 40 इंच की LCD जिस तरह के मॉडल से आपको अंदाज़ा हो रहा होगा। ये हमारे पास जो मॉडल आया है ये आया था प्रॉब्लम में कि वीडियो डिस्टॉर्शन हो रही थी। जैसे ही टीवी ऑन होता था और फ़ौरन ऑन होते ही जो है ना ये वीडियो डिस्टॉर्शन में चली जाती थी और टीवी जो है ना बंद हो जाता था। तो हमने इसको खोला और इसमें थोड़ा सा इसमें जो इसकी प्रॉब्लम थी वो सॉल्व की। मैं इसको आपको डिटेल बताता हूँ कि इसमें हमने क्या क्या काम किए हैं। ये हमने इसका बैक कवर खोल दिया और ये एक ऑल्टर्ड जो है ना LCD टीवी है, जिसमें पहले जो कार्ड लगा हुआ था वो कुछ इस तरह का था। ये देख सकते हैं आप, ये इस तरह का कार्ड लगा हुआ था और ये कार्ड जो है ना प्रॉब्लम कर रहा था, तो ये कार्ड निकाला गया और इसकी जगह यूनिवर्सल बोर्ड लगा दिया गया। ये देखें, ये यूनिवर्सल बोर्ड लगाया गया। इसमें कनेक्शंस वगैरह जो है ऑल्टर किए गए, रिमोट के भी और मेन बोर्ड से भी, और इसकी जो LVDS केबल है वो भी चेंज की गई थी। तो ये तकरीबन 1.5-2 साल चला। ये 1.5-2 साल बाद ये प्रॉब्लम आ गई थी। ये देखें, इसमें ये मेन पावर बोर्ड है और ये इसमें साइड में ब्लास्टर सेक्शन दिया हुआ है इसका। ये देखें, क्योंकि LCD LED नहीं है तो इसमें ब्लास्टर सेक्शन दिया हुआ है और ये ब्लास्टर से ऑन होता है। तो इसमें जो ये यूनिवर्सल वाला बोर्ड है, इसमें जो है ना ये हमने कार्ड निकाला। इसकी ये जो इसकी मेन जो माइक्रो कंट्रोलर IC है ये बहुत हीटअप हो रही थी। ये आप देख सकते हैं इसके नीचे लगी हुई। हमने ये ऑल्टर किया हुआ है। हमने इसको खोल के इसको अच्छी तरह से वॉश किया, सफाई की। सफाई करने के बाद हमने जो है ना इसमें हीट सिंक लगाई है, ये अलग से कार्ड के हीट सिंक लगा के हमने इसको ऑन कर दिया और ये इसका प्रॉब्लम जो है ना वो हल हो गया। अभी भी गर्म होती है ऐसी, लेकिन जो है ना इतनी ज़्यादा गर्म नहीं हो रही। पहले शॉर्टेज वॉर्टेज भी हो रही होगी नमी की वजह से और दूसरे अवामिल की वजह से, डस्ट है, नमी है, तो वो कार्बोनाइज भी हो जाती है, तो उसकी वजह से भी प्रॉब्लम आ रही होती है। तो हमने इसको अच्छी तरह वॉश करके हमने जब से ये लगा दी है हीट सिंक, तो ये हमारा प्रॉब्लम हल हो गया है। और हमने टीवी चेक कर लिया है। मैं आपको चला के भी दिखाता हूँ उसको कि किस कंडीशन में। जी जनाब, तो अब हम जो है ना इसको ऑन करने जा रहे हैं। इसका बैक कवर फिट कर दिए, इसको हम देते हैं पावर। अभी देखें, इसमें सोनी का लोगो आ जाएगा और टीवी हमारा ऑन हो गया है। देखें, ये सोनी का लोगो आ गया और ये इसकी साइड BG और ये देखें रास्टर आ गया इसका। तो ये हमारा टीवी बिल्कुल सेट हो गया। ये जैसे ऑन करते थे ना, ऑन करते ही जो है ना ये लाइंस आना शुरू आती थी इसमें, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, और पिक्चर बिल्कुल ख़राब हो जाती थी और फिर टीवी जो है ना स्टैंड बाय पे चला जाता था। तो ये हमारा टीवी बिल्कुल सेट हो गया। देखें, बिल्कुल ठीक हो गया। देखें, इसकी ग्रीन लाइट भी जल रही है और ये बिल्कुल सही रास्टर आ रहा है। मैं इसको केबल लगा के भी दिखा देता हूँ आपको। मैं इसमें लगा देता हूँ केबल। ये देखें, Works as good as it looks. तो ये हमारा टीवी बिल्कुल सेट हो गया। तो आज की वीडियो यहीं तक है। हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।